खांसी 2 हफ्ते तक जारी रहे और उसकी कोई वजह ना मिल रही हो तो हम ये सोचते हैं कि इस शख्स को टीबी हो सकती है। इसकी दीगर अलामात में पहले तो खांसी खुश्क होगी, लेकिन फिर बाद में ये खांसी बलगम के साथ होगी। बलगम के अंदर खून आ सकता है जिसको हेमोप्टाइसिस कहा जाता है। इसके अलावा मरीज़ को बुखार होगा जो कि हाई ग्रेड फ़ीवर नहीं होगा बल्कि लो ग्रेड होगा, यानी 101 डिग्री फ़ारेनहाइट से कम होगा। ये बुखार ख़ास तौर पर शाम के टाइम ज़्यादा होगा। इसमें मरीज़ को ठंडे पसीने आ सकते हैं और इसके अलावा मरीज़ का वज़न घट रहा हो। अगर किसी भी मरीज़ में ये अलामात आ रही हों तो हम उसमें टीबी को सस्पेक्ट करते हैं। अब अगर जिस शख्स को टीबी हो जाए तो उसके लिए एहतियात क्या है? तो ये बीमारी चूँकि हवा के अंदर एयर ड्रॉपलेट से फैलती है, तो जिस शख्स को टीबी हो जाए उसको ये कहा जाता है कि वो ज़्यादा रश वाली जगहों पर ना जाए और मास्क का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करे। अच्छा, टीबी क्योंकि बहुत कॉमन है पाकिस्तान में, इंडिया में, तो हम में से 90% लोग इससे मुतासर हो चुके हैं। होता यह है कि जब ये पहली दफ़ा हमारे फेफड़ों को मुतासर करती है तो जिस्म का मुदाफ़ियाती निज़ाम आके इसको रोकता है, जिसकी वजह से ये हमारे लोगों में क्लिनिकली और रेडियोलॉजिकली डिटेक्ट नहीं होती। यानी ये इसका जरासीम जिस्म के अंदर डॉर्मेंट हालत में रहता है। लेकिन जब जिस्म की क़ुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर होती है, यानी अगर कोई शख्स HIV का शिकार है या जिसको डायबिटीज़ मेलाइटस है या कोई ऐसी अद्वियात का इस्तेमाल कर रहा है जो कि इम्यूनो सुप्रेसेंट है, यानी हमारे मुदाफ़ियाती निज़ाम को दबाती हैं, तो उसमें ये जरासीम दोबारा एक्टिव हो जाता है और ये जाके हमारे फेफड़ों को मुतासर करता है। इसके लिए अमूमन 6 महीने का दवाइयों का कोर्स किया जाता है और ये दवाइयाँ एसोनियाज़िड, रिफेम्पिन, पैराज़िनामाइड, इथाम्ब्यूटाइल के नाम से आती हैं। ये कम्बिनेशन में दी जाती हैं। अस्पतालों के अंदर ये मायरन P4 के नाम से आती हैं। इसका तरीक़ाकार अमूमन होता है कि ये 6 महीने के लिए दी जाती हैं, बाज़ लोगों में 9 महीने और बाज़ लोगों में 12 महीने के लिए दी जाती हैं। अच्छा, इस वीडियो में जो सबसे मेन मकसद आगाही का वो ये था क्योंकि इसका जो ट्रीटमेंट का कोर्स है वो बहुत लंबे अरसे का है, तो अक्सर मरीज़ इसका इस्तेमाल छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से ये जैसे मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं होता और लोगों में ये बीमारी दोबारा जन्म लेती है। तो इस हवाले से हाँ, आगाही देने का मकसद ये था कि जो भी शख्स इससे डायग्नोस हो, जिसकी तशख़ीस हो जाए, तो उसको चाहिए कि इसका मुकम्मल कोर्स करे। अगर इस दौरान उसको कोई साइड इफ़ेक्ट्स आ रहे तो अपने डॉक्टर से रजू करे। यही वो तरीका है कि जिसके ज़रिए हम इस बीमारी को ख़त्म कर सकते हैं और इसका इलाज ऐसा है जो कि इस बीमारी को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर सकता है। शुक्रिया।